अरिंदम ठीक है। नाइस। बाहर वाला क्या लिखा है? मेजी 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 बाड़ी जी बोले थे बंदे आगे चलो ठीक है सर। अपने वैसे यार कीबोर्ड सही नहीं निकला तो चांस तो है नहीं निकलेगा। कुछ और निकल जाएगा। आशा करें निकलेगा। निश्चय अनबॉक्सिंग एक्सपीरियंस उतना अच्छा नहीं है। तोड़ो तोड़ो। ये से अभी में आगे से औरत नहीं चली गया हमें बाड़ी जी बोला क्या है इसमें? ओ भाई अच्छा क्या दिया है? दिया सर। अरे वो की नाइस। मतलब ये नेवर उन लोगों को पता है कि तोड़ जाए फूट जाएगा कीबोर्ड। स्पेयर दा हो तो सर ओ भाई मैकेनिकल कीबोर्ड में देता है भाई प्लस माइनस कंट्रोल ये सब एक्स्ट्रा दिया ये है। गंदा दिया है। जे और एफ में इंडेंटेशन ब्राउन स्विचेस है इसमें। की कैप पुलर और एक्स्ट्रा ब्राउन स्विच। इसमें ओतेमू पोते स्विच है। वो क्या है? ওটা তোমার একটা কোম্পানি যে সুইচেস বানায় ওটা बहुत भारी है। भारी तो टाइपिंग देखी बहुत मस्त लग रहा है। सब देख लो उसका अंदर साउंड हुआ। कम একটু ভালো ফিল হচ্ছে। कितना एक्स्ट्रा दिया বুঝতে পারছো? ये तो मेम्ब्रेन है। এটা বহুত ही ভালো আছে। এটা একটু মডিং করতে হবে। এটা মনে হয় অড লাগছে না সাউন্ডটা? হ্যাঁ এটা ভালো আছে আসলে ভালোর জন্য। এটা একটু সেফ মোড আর এটাকে লাগায় দেখ। না এটাই ঠিক দেখতে লাগছে। দেখতে লাগছে না সাউন্ডটা বেহুদা লাগছে। ये सिर्फ 2 दिया है হ্যাঁ ये काम बेकार किया এটা এবারে মডিং করতে হবে। 2000 कितना था प्राइस? 2400 समथिंग। एंटी स्पोर्ट না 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 মেজি मागे মেজি मागी কি বলছো ऐसा ছি छी ছি गलत गलत जूनियरদের सामने ये सब हम डालेंगे यूट्यूब में समझ रहा हो ऐसा नहीं बोला है क्या वर्ड सरी लड़का थोड़ा नहीं सा है बड़ा और कीबोर्ड रहना चाहिए भाई हम तो सोचे थे 60 लेंगे ये फिर भी ठीक है 10 की लेस है। हम भी लेंगे सोच रहे बैटरी है क्या? यहाँ पे क्या है? ये वाला साइड में देख रहे हैं ना ये फिर भी दिया है। हम सोच रहे इसके बिना लेते हैं वो अच्छा, होता है वो भी 60%। बहुत- हाँ, वो 60% ये ठीक बहुत है मस्त है। 10 की लेस वो जो नमपैड वाला। एक प्रॉब्लम है जे और एफ में वो इंडेंटेशन नहीं है उसके लिए कुछ की दिया है कि नहीं देखना पड़ेगा जियो रैम में हाँ या तो जो- रहता है ना बताया वरना टाइपिंग बिना देख के कैसे करेगा आदमी। वही तो रेफरेंस रहता है। अरे ये एक्स्ट्रा देना चाहिए साला ये एक्स्ट्रा नहीं दिया वो हाँ वो वैसे मिल जाएगा। वो ये सबसे चीपेस्ट ऑफ ब्राउन स्विचेस होते हैं मतलब एकदम स्टार्टिंग वाला रहता है। नहीं दिया नहीं दिया तो निकाल के लगाना पड़ेगा। खुद ही कुछ टेप वेप लगा के वो चला लेंगे। देख रहा है ये साउंड डिसेंट है। क्या बोल रहे हैं हमको पता नहीं चल रहा है JF अरे ये देख देख यहाँ रखेगा ना तो ये फील आता है ये देख रहा है ওইটা अच्छा, দেখি তো अच्छा। বুঝতে পারি মানে না দেখে টাইপিং করবে কাম করে নাহলে ओ तुमको ज़रूरत है मेरे को नहीं लगता है। भाई मोस्ट ऑफ द लोग को नहीं लगता है